एक गांव में साहूकार साहूकार नहीं रेवा, बेका दो टाबर रेवा। बेटा का दूजा गांव खिलावा और बेटी ना गांव में ही देवा। एक दिन सगा का जीवन छूटन होने के बाद बहू रानी बर्तन भांडा घासकर खरकटो पानी उछाल बना जाओ तो पाड़ोसन पूछा, बिन्नी बिन्नी काई जिम्या। जना बहू रानी बोला कि बासी तिरबासी जिम्या। दूजे दिन बहू रानी फिर बर्तन भांडा घासकर खरकटो पानी उछालना जावा तो सुसरो दरवाजा का आड़ो खड़ो रेवा और पाड़ोसन पूछा, बिन्नी बिन्नी काई जिम्या। तो बा बोला कि बासी तिरबासी जिम्या। वो सुसरो खड़ो रहकर सुनते रहे। दूसरे दिन सुसरो आपका लुगाई ने बोला कि आज अपना घर मेहमान आने वाला है, खीर खांड की रसोई बनाओ। सासू जी पूरी रसोई बनावा और ससुरा जी ने बोला बुलाओ था का मेहमान आना। तो ससुरा जी बोला आपा ही मेहमान हाँ, 4 थाळ्या 7 पुरसो। सासू 4 थाळ्या 7 पुरसा और तो भी ससुरा ने की सच्ची लखावा कोनी। ससुरा आपकी थाली बहू का आगा करा और बहू की थाली आप लेकर जिम लेवा। बहू रानी फिर बर्तन भांडा घासा खरकटो पानी उछान जावा तो पाड़ोसन पूछा, बहूरानी काई जिम्या। जरा बाबला बासी तिरबासी। सुसरो सगळी बाता सुनतो रेवा। सुसरो बहूरानी ने बोला, बिन्नी आज तो खीर खांड की रसोई बनी, हमारा सामने की थाली थाना दियो और थाकी थाली म लेकर जिमो। थे पाड़ोसन ने यान क्यों बोला कि बासी तिरबासी। जना बहूरानी बोला, थाना बोलू थाना रीसाई, थाका बेटा ने रीसाई। थाका बेटा की कमाई कोनी, थाकी कमाई कोनी, थाका बाप दादा की कमाई है, मारा तो बासी तिरबासी है। यो बाता सगळी बेटो भी सुनतो रेवा। बेटा ना थोड़ी रीस आ जावा और बेटो बोला, बाप ना भाईजी मैं 12 कमावाना जाऊँ। जना बाप बोला, बेटा आपने तो 7 पीढ़ी खाओ जितो धन है, तने 12 कमावाना जाने की जरूरत को नहीं है। वो आपका माँ ना बोला, माँ मैं 12 कमान जाऊँ। माँ बोला, बेटा आपने तो घन ही है, धन घन ही आगे दियो पाछो पड़ा है, तो तने 12 कमावाना जाने की जरूरत को नहीं, पर बेटो जिद पड़ जावा। और आपका बाप ने बोला, भाईजी मैं कमा कर लेकर आऊँ और थे है ना आया गया ना धान कन को घाली जो, गरीबा को मदद करी जो, मंदिरा में दान दक्षिणा दीजो। और माँ ने बोला कि माँ थे भी है ना घर की स्तु मती बुझवा दीजो, चूल्हा की बुझे तो दिया की रेबा दीजो, दिया की नींद तो चूल्हा की रेबा दीजो। और आया गया ना छाछ को पानी खा लीजो। पर एक दिन चूल्हा की बुझ जाव, दिया की नींद जाव, जना बहू रानी पाड़ोसन कटे जाव स्तु लाभाना। जना पाड़ोसन की लुगाया सगी जना चौथ माता को व्रत करती रेवा। तो बोले कि वो चौथ माता को व्रत करे सो काई हुआ। तो बोले अन्न हुआ, धन हुआ, लाश लिचली में हुआ, निपुत्रा ना पुत्र बिछड़ा ने मेड़ो। जना बा बोला मारे सगड़ो ही है पर बिछड़ा ने मेड़ो कोनी बोला। तो बोला यो कब करनो व्रत बोल का बा बहूरा नहीं पूछे। जना कही सगड़ी लुगाया बोला तू यान कर बोला कि है ना रोज थारा कुकू का डब्बी में एक चावल नाक दे, 3200 चावल आवे बीदिन तू चौथ माता को व्रत कर लीजिए। पर बा बोला कि है ना हमारी सासू तो है ना रोज है ना 3 टाइम की रसोई देवा जिम्बाना, पर चौथ का दिन 4 टाइम की रसोई देवा। बाया नहीं करा रोज एक चावल नाका, जिस दिन 3200 चावल आओ चौथ माता की पूजा कर लेवा। सुबह की रसोई बा पिन्यारी ने दे देवा और पिन्यारी करूँ किराना का दुकान सु हल्दी अगाड़ो सगो सामान पूजा को मंगा लेवा। और दूजा पहर की रोटी बा उठाना में गाड़ देवा, तीजा पहर की रोटी बा पाड़े ने खिला देवा, चौथा पहर की रोटी बा महल में ले जाकर रख देवा। शाम होता ही चौथ माता की पूजा कर चांद ना अर्घ देवा और जिम लेवा। यान करता करता 12 ना 12 24 बरस हो जावा। गणेश जी और चौथ माता ना भी बहू रानी की चिंता हुआ कि अगर आपा ही बहू रानी ने नहीं टूटिया तो करजू आपा ने कोई को नहीं पूछा। पचे है ना भी साहूकार का बेटा का सपना में विनायक जी जावा और बोला, तेरा 12 ना 12 24 बरस हुई गया है, तू थारा घर का मिलखाना मिले न जा। वो बोला घर का मिलखाना क्या मिलू, मारा 16 मन सूत उजेड़ो पड़े है। जना विनायक जी महाराज बोला, तू सुबह का नहा धोए तिलक छापा करके गादी पर बैठ जा, देवा दे लेबा ले जाई, थारा 16 मन सूत सूरज जाई। साहूकार को बेटो दिन घास नहीं उठा। कोई ने बोला मारो सपनो आयो, कोई बोला सपनो कदई साची रेवा काई, और कोई बोला काई मालूम साची हो जावा। तो वो भी सोचा कि काई मालूम मारो सपनो साची हो जाओ। तो नहावा धोवा तिलक छापा कर विनायक जी को नाम लेर गादी पर बैठ जाओ, बिको 16 मन सूत सूरज जावा। और वो सगो पोटली बांधकर आपका घर के लिए निकला। जना वो घर कर लिए निकला तो 12-12 कोस की उजाड़ी में लाए लागेड़ी रेवा। बट एक बूढ़ो साहब आपका जीव का कटाड़ो वो बिकंदर बड़बाना जावन लागा। यो बिना टुचकारो करके बाजू कर देवा। जना भी साहब ने रीस और साहब बोला, म है ना मारा जीव सु कटाड़े हो, मैं बड़बाना जावो हो, पर तू मने बचा लियो, अब मैं तना नक्की डसू। जना साहूकार को बेटो बोला, तू मने डस लीजिए पर मारा घर का मिनखाना मिलवा दे बोला। जना वो बोला तू घर जाई, तारा माँ बाप सु बात और करी, बोला जार थारा महल में सो जाई, बोला पलंग पर, मैं तना क्या डसू बोला। वो बोला जना मैं महल में जार सो, जना मारा लुगाई की चोटी नीचे नाक दो, तू बिको पर चढ़ कर आ जाई जा।
और મને ડસ લીજે ઘરે આવો બેટો। माँ बाप सगा जना घना राजी हुआ, पर बेटो की बोला कोनी चाला कोनी लापसी चाव की रसोई बनावा जिम चूट लेवा और बेटो जरा आपका महल में बैठ जावा। बिकी लुगाई 32 लक्षणी रेवा, धनी का मन मायलो सगो पिछान लेवा और भाभी सातों पत्त्या पर 7 चीजा रख देवा और जार धनी का साथ चौपड़ पासा खेलती बैठ जावा। रात हुआ 12 बजा, नाक देता फूफू कर आवा और पहली पक्ति पर पाँव रखा ठंडी वाळू रेत बिछाड़ी रेवा। बिको पर खूब लूटा, बोला ठंडी वाळू रेत बिछाबाड़ी थारो अमर सवाग रही जा, खातो तो कोनी पण बसना को बांध्यो खाओ। दूजी पक्ति पर गादे बिछाड़ी रेवा, बिका पर अंतर की सुवास रेवा। वे गादे में खूब लूटा और बोला हे गादे बिछाबाड़ी थारो अमर सवाग रही जा, खातो तो कोनी पण बसना को बांध्यो खाओ। तीजा पक्ति पर फूला को छाबड़ो रेवा, बीमा खूब लूटा, बोला हे फूला को छाबड़ो रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा, खाते तो कोनी पण बसना को बांध्यो खाओ। चौथा पक्ति पर दूध को बाट को रेवा, दूध का बाट का मसू गटगट दूध पीवा और बोला दूध को बाट को रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा, खातो तो कोनी पर बसना को बांध्यो खाओ। पांचवा पक्ति पर दही को बाट को रेवा, दही का बाट का मसू ठंडो ठंडो दही पीवा और बोला हे दही को बाट को रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा, खातो तो कोनी पर बसना को बांध्यो खाओ। छठा पक्ति पर लाडू को छाबड़ो रेवा, लाडू का छाबड़ा मसू गटगट लाडू खावा और बोला लाडू को छाबड़ो रखवाड़ी थारो अमर सवाग रही जा, खातो तो कोनी पर बसना को बांध्यो खाओ। सातवा पक्ति पर जानी भी बाटका में मुंडो घाला, बिको मुंडो खारो हो जावा, बीमा नमक रखेड़ो रेवा, साफ समझ जावा अब मारो काल आई गयो है। विनायक जी और चौथ माता चांद भगवान कने जावा, बोला थाना अब उजाड़ो करनो पड़ी। बोला दिन भर बा भाका वास्ते भूखी रहती, पर रात की टाइम का 2 घड़ी थाका वास्ते भूखी रहती। चांद भगवान उजाड़ो करे, चौथ माता बना ढाल, विनायक जी बना तलवार और बेकी तीक्ष्ण धारा भी सांप का लागा और सांप मर जावा। दिन निकला और बेटी आवा गाँव मसू, बोला माँ भाई आयो न रात का, तो बोला भाई आयो तो सही, पर वो कोई न बोलियो न चालियो, ऊपर जाकर सोई गयो। तो भाई ने जाकर उठा, बेन जब पकता चलन लागा तो देखा तो खून की नदी बेड़ी है। बा जोर जोर से रोवन लागा, बोला माँ भाई जी आपना तो भाई ना कोई मार दिया बेरी दुश्मन। हाको सुनकर लुगाई ऊपर से बोला बेरी अपना बेरी दुश्मन मरिया ते है ना पकत्या धो माना बाजा गाजा सु सामा लेव, सगळी पकत्या धोई दुपा के साफ कर बेना बाजा गाजा सु सामा लेवा। बेटो पचा आपका माँ ने बोला माँ मैं गया पचा, तू आया गया ना छाछ को पानी घाली की नहीं, बोलकर बोला दान धर्म करी कि नहीं। बा बोला बेटा मैं पहली तो सगड़ो करती, बोला पर थारा गया पचा की कौन करी। वो आपका पिताजी ने पूछा भाई जी थे काई करे, गरीबा की सेवा करे कि नहीं, मंदिर में दान दक्षिणा दिया कि नहीं। वो बोला बेटो तू थो जब तक तो मैं सगड़ो करे, तू गया पचे मैं भी सगड़ो बंद कर दियो। लुगाई टुचकारो करा तो जना सासू बोला तू काई करी, बोला मैं चौथ माता को व्रत करी। जना सासू बोला तू न्यारी चौथ माता को व्रत करी, बोला मैं रोज तो तना 3 टाइम की रोटी देती, पर चौथ के दिन मैं तना 4 टाइम की रोटी देती। बोला तो बा बोला बाजू में किराना दुकान में मैं सुबह की रोटी पिन्यारी न देती और बाजू में है ना किराना को सगो सामान मंगाती, हराड़ी अगाड़ो पान फूल सगड़ो मंगाती। बोला दूजा पहर की रोटी मैं ओठ्याना में गाड़ देती, जाकर ओठ्याना में उकेर कर देखा तो रोटिया का काई बोलते सोना का चक्कर हो जावा, सब्जी भाजी का हीरा मोती हो जावा। तीजा पहर की रोटी में पाड़ा न खिला देती, पाड़ा न पूछे तो पेप का फूल खिल जा। चौथा पहर की रोटी में अपना महल में रख देती, चौथ माता की पूजा करती और चांद न रख देकर जिम लेती। बोला तो ही सासू ने सच्चो लखावा कोनी। सासू बोला कि ओ मारो लोहा को साखड़ो अगर सोना को हो जाई तो तू सच्ची, थारी चौथ माता सच्ची। या आपका विनायक जी और चौथ माता का पगा पड़ा और आपका हाथ पग मसलन लागा। जना चौथ माता और विनायक जी बोला जा थारा सासू ना बोल लोहा को साखड़ो सोना को ही गयो। जरा आकर सासू ने बोला सासू जी लोहा को साखड़ो तो सोना को हुई गयो। बोला वो सासू जाकर देखो तो सासू ना खूब मन आनंदित हुआ और उठकर बहू को पगा लागन लागे। जना बा बोला कि सासू जी चेड़ा को पानी कटे मंगरा चढ़ा कहीं थे लागो चौथ माता विनायक जी का पगा और मैं लागो था का पगा। हे विनायक जी महाराज चौथ माता अभी बहू को सत राखे हो जान सगड़ा को राखी जो घटती की पूरी करो, पूरी की परवान करो, भूली चुकी माफ करो।